नमस्ते सभी को, मैं कल्लोलिनी पात्रो इस वीडियो में आप सबका स्वागत करती हूँ। इस वीडियो के माध्यम से आज हम लोग सीखेंगे कान का उपचार। कान में बहुत सारी तकलीफ़ें होती हैं। कान में पस आना, कान में आवाज़ आना, कान में उम्र के साथ साथ कम सुनाई देना। तो कैसे उसका उपचार करेंगे एक्यूप्रेशर के माध्यम से, वो जानने के लिए मुझे इस वीडियो के माध्यम से पॉज कर करके आप देखें और अपने ऊपर आजमाएं और दूसरों को भी बताएं। ये बहुत अच्छी तरीका है, इसका कोई भी दुष्प्रभाव नहीं है। आपको ये अभ्यास करने से कोई तकलीफ आपकी बढ़ जाएगी, ऐसा नहीं है। तो चलिए देखते हैं ये एक्यूप्रेशर पॉइंट्स कान के आसपास कहाँ हैं। तो आइए मैं अपने दाहिने कान में पहले दिखाती हूँ। ये हमारा कान का छोटा सा ये तिकोना हिस्सा है। तो हम लोग इस तिकोने हिस्से की बेस में, इसकी जो तह पे यहाँ पर पॉइंट दबाएंगे। तो पहला पॉइंट यहाँ आएगा। इसको हम मीठी सी दर्द देते हुए 7 बार दबाएंगे। दबाए, सांस लिए, उंगली छोड़ा, सांस छोड़े। ऐसे ही 7 बार हम लोग दबाएंगे। हर बार एक मीठी सी दर्द देते हुए दबाएंगे। उंगली आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं बीच वाली उंगली इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपना ये जो अनामिका उंगली है, इसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे आप दबाने के बाद हम दूसरी पॉइंट पे जाते हैं। इसी तह पे यहाँ दूसरी पॉइंट है, बहुत पास पॉइंट है। तो आपको 3 पॉइंट यहाँ कवर करना होता है। तो दबाएं, मीठी सी दर्द दें और छोड़ें। सांसों के साथ करेंगे। सांस भरेंगे, दबाएंगे, उंगली छोड़ेंगे, सांस छोड़ेंगे। ऐसे यहाँ 7 बार करने के बाद हम तीसरी पॉइंट, इसी तिकोना हिस्से का तह तक हम आएंगे और यहाँ पर हम दबाएंगे, सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, सांस छोड़ेंगे। यहाँ पर भी 7 बार दबाएं, सांस भरें, छोड़े, सांस छोड़े। दबाएं, सांस भरें, उंगली छोड़े, सांस छोड़े। ऐसे ही 7 बार करेंगे। चलिए आते हैं बाएं कान की ओर। हमारे बाएं कान में भी यही तिकोना हिस्सा आप पाएंगे अपना आप। तो इस तिकोना हिस्से का शुरुआत में यहाँ पर मैं बीच वाली उंगली से दबाव दे रही हूँ। हमारी इस टिप से हम दबाव दे रहे हैं। नाखून नहीं होना चाहिए आपके हाथों की उंगलियों में। दबाएंगे, सांस भरेंगे, छोड़ेंगे उंगली, सांस छोड़ेंगे। दबाएंगे, सांस भरेंगे, उंगली छोड़ेंगे, सांस छोड़ेंगे। 7 बार करें। फिर उसके बाद ये दूसरी पॉइंट को हम दबाएंगे। दबाएंगे, सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, सांस छोड़ेंगे। दबाएंगे, सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, सांस छोड़ेंगे। ऐसे ही 7 बार यहाँ भी कर लेंगे। उसके बाद आते हैं तीसरी पॉइंट पे। इसी तह पे दबाएंगे, सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, सांस छोड़ेंगे। दबाएंगे, सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, सांस छोड़ेंगे। दबाएंगे, सांस भरेंगे। तो दबाएंगे, सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, सांस छोड़ेंगे। यहाँ पर भी 7 बार कर लिए। अभी चलते हैं कान का, जो हमारा यहाँ पर हम लोग ईयर रिंग पहनते हैं, इसके पीछे वाले हिस्से पे। यहाँ पर आप पीछे देखेंगे, आपका यहाँ गड्ढा है। नेचर ने हमें यहाँ गड्ढा दिया है। तो यहाँ पर भी हम 7 बार दबाव देंगे। दबाएंगे, सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, सांस छोड़ेंगे। हर दबाव आपको मीठी सी दर्द देनी चाहिए। दबाएंगे, सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, सांस छोड़ेंगे। यहाँ पर 7 बार करने के बाद हम दूसरे कान की ओर आएंगे। जी। तो अभी हम दूसरे कान के, ये कान के जो हम ईयर रिंग पहनते हैं, उसके पीछे वाले हिस्से में आ गए हैं। यहाँ पर गड्ढा है। तो इस गड्ढे को फिर से हम 7 बार दबाएंगे। दबाएंगे, सांस भरेंगे, मीठी सी दबाव देते हुए महसूस करेंगे, सांस छोड़ेंगे, उंगली छोड़ेंगे। ऐसे ही हम यहाँ पर भी 7 बार दबाएंगे। तो मीठी सी दर्द महसूस कीजिए और 7 बार दबाइए। ऐसे करने के बाद
अब चलते हैं अगली पॉइंट्स की ओर। जी। तो चलिए अब देखते हैं अगला कैसे पॉइंट दबाएंगे। तो ये कान की जो हमारा ऊपरी हिस्सा है टॉप का, इससे 2 उंगली दूरी आप अपना रख लें। तो 2 उंगली के बाद यहाँ से शुरू करेंगे। आपका हाथ को ऐसे 4 उंगली बराबर कर लीजिएगा, दोनों हाथों को। हम ऐसे ही दोनों कानों में एक साथ करेंगे। पहले बारी बारी आपको एक एक कान की दिखा रही हूँ। तो मैं ये बाएं कान का दिखा रही हूँ। दाहिने हाथ से 2 उंगली नाप लिया है मैंने और 4 उंगली बराबर कर ली है। तो हम ऐसे दबा रहे हैं। दबाएंगे, सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, नीचे जाएंगे। यही 2 उंगली की दूरी हम कान के पीछे भी रखेंगे। दबाएंगे, सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, आगे चलेंगे। दबाएंगे, सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, सांस, आगे चलेंगे। ऐसे ही ये कान के पीछे वाला जो ये टेढ़ा हिस्सा है, कर्व है, ये हम कवर कर लेंगे 2 उंगली की दूरी पे। तो हमारा ख़त्म यहाँ होगा। फिर से हम 2 उंगली दूरी जहाँ से शुरू किए थे कान के ऊपर, वहाँ से शुरू करेंगे। दबाएंगे, सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, नीचे जाएंगे। दबाएंगे, सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, नीचे जाएंगे। ऐसे ही करते हुए हम ये कान के पीछे जहाँ पर हमारा हेयर लाइन ख़त्म हो रहा है वहाँ तक आएंगे। और आपका हर दबाव मीठी सी दर्द वाली होगी। ऐसे ही हम 7 बार इस कान में कवर कर लिए। अभी चलते हैं दूसरे कान की ओर। अब चलते हैं दूसरी कान की ओर। यहाँ पर देखते हैं कैसे करना है। ये मेरा दाहिने कान है। हमने पहले बाएं कान का देखा था। मैं बाएं हाथ से दाहिने कान के ऊपर ये 2 उंगली की दूरी बना रही हूँ। इस दूरी के बाद उंगली को 4 ऐसे हिस्से में कर लिया बराबर। 4 उंगली के टिप्स को कान के ऊपर आ गई। दबाया, सांस लिया, छोड़ा, इस 2 उंगली की दूरी पे नीचे गई। दबाया, सांस छोड़ा, इस उंगली की पीछे पीछे मैं नीचे जा रही हूँ। कान के पीछे पीछे मुझे कवर करना है, दबाते हुए, सांस को छोड़ते हुए। दबाएंगे, सांस छोड़ेंगे। हम हेयर लाइन यहाँ तक जो हमारे पीछे है, यहाँ तक उंगली हमारी आएगी। तो ऊपर से नीचे को हम बोलेंगे 1 बार मेरा हुआ। ऐसे ही मुझे ऊपर से फिर से शुरू करते हुए 2 उंगली की दूरी पे पीछे पीछे जाना है और ये दोबारा हुआ। ऐसे ही मुझे दोनों कानों में एक साथ करनी है। तो कैसे दिखेगी आपको? 2 उंगली की दूरी पे मैं अपना हाथ रख रही हूँ और दबा रही हूँ, सांस भर रही हूँ, छोड़ी, पीछे जा रही हूँ। दबा रही हूँ, सांस भर रही हूँ, उंगली ढीली की, नीचे उतरी, फिर सांस छोड़ी। दबाया, सांस भरा, मीठी सी दर्द देते हुए मैं कान के पीछे हिस्से तक 2 उंगली दूरी तक मैं नीचे चलती गई। ऐसे ही मुझे 7 बार दोनों कानों की एक ही बार में दबाते हुए जाना है और मीठी सी दर्द देते हुए ये हम 7 बार करेंगे। तो ऐसे ही 7 बार आपने कवर कर लिया। चलते हैं अगली अभ्यास की ओर। क्या सीखेंगे? और एक तरीका है कान को ठीक करने का। अब की जो आखिरी वाली अभ्यास है इस कान की, इसमें हमारा नाखून नहीं होना बहुत ज़रूरी है। इसमें हम दोनों छोटी उंगली की ज़रूरत आएगी। इस दोनों छोटी उंगली की नाखून नहीं है, आप देख सकते हैं मेरी। आप भी अपना काट लीजिएगा। अब करना क्या है, ये दोनों उंगली हमारे कान के अंदर जाएगी। पूरी तरह कान को ये अंदर से जहाँ तक मैक्सिमम जाती है ये पूरी तरह बंद करेगी। आपको कोई भी बाहर की आवाज़ आएगी नहीं। ऐसे ही तो ऐसे आपने भर लिया, कान को बंद कर लिया और आप पूरी तरह मुंह खोलेंगे। उंगली निकालेंगे, फिर से उंगली डालेंगे और मुंह खोलेंगे। ऐसे 3 बार करेंगे। फिर से उंगली डालेंगे और मुंह खोलेंगे। कान पूरी तरह बंद रहनी चाहिए, कोई भी आवाज़ बाहर की जानी नहीं चाहिए अंदर। ऐसे आपने कर लिया और ये आपकी पूरी एक सेट प्रैक्टिस खत्म हुई।
यानी कि आपने शुरू कान के बेस में किया, ये ट्रायंगल वाले हिस्से में, कान के पीछे हिस्से में किया, ये पूरी 7 बार किया और उंगली डालना। तो ये रही पूरी हमारी कानों की सुरक्षा, कानों का देखभाल और कान में कम सुनाई देना, टिनिटस, आवाज़ आना और कान में पस होना, कोई भी तकलीफ से आप ये दूर कर सकते हैं। ये जो हमने आपको अभी अभ्यास बताई, ये एक्यूप्रेशर एकेडमी जो बेंगलोर में है, एकेडमी ऑफ एक्यूप्रेशर एंड एक्यूपंक्चर, उनके जो चेयरमैन है डॉक्टर एच भोजराज, उनके द्वारा एक प्रोग्राम चल रहा है जिसका नाम है हियरिंग रिसर्च प्रोजेक्ट। तो हियरिंग रिसर्च प्रोजेक्ट में अगर आप चाहते हैं रजिस्ट्रेशन करने के लिए, आप ये नंबर नोट करें 9911413405। इसमें मैसेज करें और अपने आप को इस प्रोग्राम में एनरोल करें। बहुत लोग इस प्रोग्राम से उपकृत हो रहे हैं, बहुत सारे कानों की समस्या दूर हो रही है। तो इस आशा से कि आप खुद अभ्यास करेंगे, दूसरे लोगों को ये सारी अभ्यास पहुंचाएंगे और आपको कैसी लगी, आपके अंदर क्या क्या इम्प्रूवमेंट हुई कानों के द्वारा, वो हमें ज़रूर बताएंगे लिख के। नमस्ते।